हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय किचन तड़का मार के विथ नीलू। आज की रेसिपी है जिंजर जैम। इसे अगर एक चम्मच सुबह खा लिया जाए तो पूरी सर्दी आप ठंड और जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। जिंजर जैम ये विंटर सीजन के लिए बेस्ट है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम अदरक। इसे पानी से अच्छे से वॉश करके पानी को सूखने दें और फिर इसके छिलके को नाइफ से खुरच करके निकाल लें। अब इसे मोटे वाले होल से सारे अदरक को ग्रेट कर लें, यानी कि कद्दूकस कर लें। अब एक पैन को गरम करना है और इसमें डालें 4 से 5 टेबलस्पून देसी घी आप थोड़ा कम या ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन ठंड में देसी घी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। घी जैसे गरम हो जाए इसमें डालना है ग्रेट किए हुए अदरक और इसे 2 से 3 मिनट भून लें। और जब ये सॉटे हो जाए, हल्का सा सॉफ्ट होना है इसे, और जब ये सॉफ्ट हो जाए तो इसमें डालना है हाफ कप गुड़ और इसे कवर कर दे और फ्लेम को स्लो कर लें। बीच बीच में इसे चलाते रहें जिससे यह कढ़ाई में चिपके नहीं। अब गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया है तो आप फ्लेम को मीडियम कर लें और 3 से 4 मिनट और पकाएं। और जब ये चिपचिपी हो जाती है तो फ्लेम को ऑफ कर लें। फ्लेम को ऑफ करके इसे ठंडा होने दें और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो किसी कांच के जार में भर करके इसे स्टोर कर लें। इसे 10 से 15 दिन तक आप यूज़ कर सकते हैं, ये खराब नहीं होता है। इसे सुबह 1 चम्मच खाएं और इसके साथ गरम चाय या गरम दूध लें तो पूरी ठंडक आपको सर्दी खांसी से ये बचाएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।